अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। आज हम आपको बहुत ही ज़बरदस्त बता रहे हैं। एक मज़े की बात यह है सुज़ुकी रावी। इसके पिछले व्हील हमने खोले हुए हैं, तो हम इसकी सर्विस कर रहे हैं, वॉश करेंगे। तो इसमें ये देखें इतना कचरा निकला है। जो गाड़ी गूंज लगाती हैं पिछले हिस्से पे, तो उनमें हमने तेल डालेंगे। तेल डालने के बाद बैरिंगों में पीछे से ऊपर से पीछे तेल डालने के बाद इसमें जो सी लीकिंग होती है, ये जो से लेदर वगैरह गंदे हो जाते हैं। तो इसका बहुत ही आसान तरीका है। तो अगर ये आप वीडियो अगर आपकी गाड़ी का ये मसला है, तो आप एक दफ़ा ये वीडियो पूरी मुकम्मल देखें, तो आपको पता चले कि आपकी गाड़ी के क्या क्या मसले हैं। तो सबसे पहले हमने ऐसे गाड़ी के अंदर तेल डाला पिछले हिस्से में, ताकि बैरिंग शेयरिंग जो खुशक थे उसमें सारे तेल जाने के बाद वो जो से गाड़ी गूंज लगाती है तो वो ख़त्म हो जाएगी। इसकी सीलों का भी ये मसला था। ये हमने अभी सीलें डाले, सीलें डालने के बाद मैजिक लगाएंगे। ये देखें साइडों से मैजिक लगाएंगे ताकि इसके बाहर सील बाहर ना आए। तो ये बहुत ही ज़रूरी होता है। अगर आपकी गाड़ी की सीलें लीक होती हैं या पिछले व्हील सिलिकॉन से ये इस तरीके से जिस तरह साथ में लगे ही होते हैं, अगर ये काम कर दिया तो आपने अपनी गाड़ी का सीलें चेंज करें। ये सीलें होती हैं तो इस तरीके से सीलें डालनी होगी, तो आपने साथ में मैजिक लगानी होगी। आप इसे और से देख रहे हैं, मैंने वीडियो बिल्कुल करीब से और आस्ते की हुई है ताकि आपको सही समझा सके। ये साइडों पे सीले होते हैं और सीलों के साथ हमने इस तरह से मैजिक लगानी है। मैजिक बहुत ही ज़रूरी होती है लगाने के लिए, क्योंकि बाद औक़ात बैरिंग डालने में सील जो होती है वो गलत हो जाती है। तो ये जो सील साथ में मैजिक लगी होती है, ये बहुत ही आगे काम देती है ताकि सील को बाहर आने नहीं देती। बहुत मैं वीडियो थोड़ी सी तेज़ करूँगा ताकि आपको मुकम्मल दिखा सकूँ किस तरीके से इसका काम करेंगे अगर आपकी गाड़ी के मसले हैं तो। ये देखें, ये दूसरी तरह से गाड़ी के व्हील हैं। जिस तरह से हमने खोल ये इसकी दो सीलें पड़ी हैं नीचे। तो इस सील का हल्का हल्का मसला था, लेकिन हमने इसकी दोनों सीलें जो हैं वो चेंज कर दी हैं ताकि दोबारा खोलनी ना पड़े। एक मिनट सबर।
तक एक्सल को नहीं है इसमें। बाद में आता है। ये बड़ा फोटो से आया तो फोटो अगर आप अपनी गाड़ियों की शाइनिंग में व्हीलों में बनाना चाहते हैं तो आप अपने ड्रमों में ये वाला रंग लगाएं या लाल कलर का लगाएं तो ये बेहतर है। लाल कलर का लगाएं क्योंकि जब गाड़ी चलती है तो गाड़ी में शाइनिंग आती है, तो आप बेहतर है ये लाल रंग लगाया करें। मार बहुत सारा सेव कर दो।